मॉर्निंग बच्चों, एसवीएम सीनियर सेकेंडरी स्कूल की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम क्लास यूकेजी सब्जेक्ट अपना इंग्लिश है और टॉपिक रहेगा साउंड ऑफ ए ई आई। यानी कि पहले अपने अलग अलग की थी साउंड ऑफ ए ई आई, अब क्या है तीनों को एक साथ करेंगे। तो आप पहले आपने कर ली होगी, तो करते हैं अपने साउंड ऑफ ए। पहले क्या करेंगे, साउंड ऑफ ए। यहाँ मैंने लिखा सी एम बी एच आर। तो यहाँ लिख दिया मैंने ए टी, इनको मिलाना है। सी ए टी केट, सी ए टी केट। एम ए टी मेट, बी ए टी बेट। आगे एच ए टी हेट, आर ए टी रेट। ये हमारी होगी साउंड ऑफ ए। सी को ए टी से मिलाया सी ए टी केट, एम को ए टी से मिला एम ए टी मेट, बी को ए टी से मिलाया बी ए टी बैट, एच ए टी हेट, आर ए टी रेट। ये साउंड ऑफ ए। एक बार दोबारा देखो, सी ए टी केट, एम ए टी मेट, बी ए टी बेट, एच ए टी हेट, आर ए टी रेट। इसके बाद साउंड ऑफ ई। साउंड ऑफ ई यहाँ लिखा एम पी एल, इसके बाद जे एन, और यहाँ बीच में लिखा मैंने ई और टी, इनको मिलाना है। एम ई टी मेट, एम ई टी मेट। पी को ई से मिलाया ई टी से मिलाया पी ई टी पेट, पी ई टी पेट। एल को ई टी से मिलाया एल ई टी लेट। इसके बाद जे को ई टी से मिलाया जे ई टी जेट। एन को ई टी से मिलाया एन ई टी, एन ई टी नेट। एक बार दोबारा देखो साउंड ऑफ ई। एम ई टी मेट, पी ई टी पेट, एल ई टी लेट, जे ई टी जेट, एन ई टी नेट। ये हमारी होगी साउंड ऑफ ई। इसके बाद साउंड ऑफ आई। साउंड ऑफ आई यहाँ मैंने लिखा एस पी बी टी डब्लू, और मिलाना किससे है, आई और इन से, आई एन इन। तो ये क्या है, एस, एस को आई और एन से मिला दिया, एस आई एन सिन, एस आई एन सिन। पी को आई एन से मिला दिया पी आई एन पिन, पी आई एन पिन। इसके बाद बी को आई एन से मिलाया बी आई एन बिन। टी को आई एन से मिलाया टिन, टी आई एन टिन। डब्लू को आई एन से मिलाया डब्लू आई एन विन। दोबारा देखो, एस आई एन सिन, पी आई एन पिन, बी आई एन बिन, टी आई एन टिन, डब्लू आई एन विन। ये साउंड ऑफ आई। अब एक बार दोबारा देखते हैं सभी को।
साउंड ऑफ ए, सी ए टी केट, एम ए टी मेट, बी ए टी बेट, एच ए टी हेट, आर ए टी रेट। साउंड ऑफ ई, एम ई टी मेट, पी ई टी पेट, एल ई टी लेट, जे ई टी जेट, एन ई टी नेट। इसके बाद साउंड ऑफ आई, एस आई एन सिन, पी आई एन पिन, बी आई एन बिन, टी आई एन टिन, डब्ल्यू आई एन विन। ये आप अपनी नोटबुक में सुंदर सुंदर राइटिंग में लिख भी लेना और इनको याद भी कर लेना। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।